हाँ भाई 20 वाला है ना बिच 2 आलू निकलू है 20 वाला ट्राई मेरे हो गए ओए थोनो नाल रख ते बूड़ा इथे रख वीडियो बनदी पे गोला यार मोटा तेरे बटनी और तूफान चिका ये देखो भाई आलू लाल लाल है नहीं चिट्टे हो बदन इतने आलू निकल दी कोई नहीं बॉल पट ना ना क्यों बॉल नहीं पट रही ओ चंगा आलू निकल रहा है मोटा पाटा हुआ हाँ वे वल्ली थ्रोई करे नहीं वो भी तो वही माशाल्लाह जो एक्टी आलू की हो जानी एक्टी कितने हो गए 15-20 हो गए ये भाऊ बस एक मेनू दे गई वाली इथे रखो ना ऐसे रखने चबल जाई ना वीडियो बना दे पे गोला फिर किया इथे रखो है ये एक कितने 2 4 2 6 2 8 2 9 आलू निकले पड़े हैं आ वल्ली भी 9 है ना वल्ली घनी है नहीं 2 2 4 2 6 2 8 2 10 वल्ली है और 9 आलू